मैं पेन किलर हूँ, मैं पेन को छुप कर देता हूँ, प्रॉब्लम को नहीं। रोज लेने से स्टमक की प्रोटेक्टिव लेयर वीक होती है और लिवर को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। गाइस, मैं एंटीबायोटिक हूँ, पर मैं हर बुखार का सॉल्यूशन नहीं हूँ। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के लिए होती है, वायरस के लिए नहीं। जब बिना जरूरत ली जाती है, बैक्टीरिया स्ट्रांग हो जाते हैं। गाइस, मैं कॉफ सिरप हूँ। कुछ कॉफ सिरप्स दिमाग को स्लो कर देते हैं, इसलिए नींद आती है, पर ये नेचुरल स्लीप नहीं होती। मुझे सिर्फ नींद लाने के लिए बिल्कुल कंज्यूम मत करना। गाइस, मैं मल्टीविटामिन हूँ। लोग सोचते हैं एक्स्ट्रा विटामिन मतलब एक्स्ट्रा हेल्थ, पर बॉडी सिर्फ उतना ही अब्सॉर्ब करती है जितनी जरूरत हो। गाइस, मैं पुरानी रखी हुई दवाई हूँ। सिम्टम सेम लगते हैं, पर प्रॉब्लम अंदर से अलग होती है। गलत मेडिसिन शॉर्ट टर्म रिलीफ देती है, लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम छुपा देती है।